الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى إن الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله قال رسول الله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نزلناها هنا ثم ارتحلنا قضى في الدنيا نزول وارتحال وإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول هر قسم دي حمد ثناء تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالی واسطے خاص ہے درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم دے واجب الاحترام معزز سامعین کرام اس روح زمین دے اندر ایک ہستی محترم مکرم اس طرح دی ہے جنوں اللہ پاک نے اپنے ہتھاں نال بنایا ہے وہ ہے ساڈے والد گرامی بابا جی سیدنا آدم علیہ السلام والسلام جس طرح جیرا سبقت لے کے آیا ہے والسابقون الاولون انہوں مقام ہی پہلا مل دے اس تو معلوم ہوندا ہے کہ پہلے بابا جی آئے نے ساڈی ماں محترمہ سیدہ حوا سلام اللہ علیہا دا دوسرا نمبر ہے پہلے اللہ نے فرمایا من نفس واحدہ ایک جان آدم پاک توں اسا تانوں پیدا کیتا دنیا والے نوں سمجھایا جو پہلے آیا ہے اوندا پہلے تعارف سمجھنا چاہیے ہے لیکن میں ویکھے اس عمر تک پہنچ گیا ساڈے واعظین خطبا اکثر وہ پہلے آن والے بابے دی شخصیت دا تعارف ہی نہیں کراندے جدوں والد پہلے آیا ہے تو دا مقام ہی پہلے ہونا چاہیے الوالد ابواب الجنہ او لوگو اگر جنت دا کسی نے بوا دروازہ ویکھنا ہے باپ ویکھنا ہے تا اپنے بابے نو اپنے والد گرامی نو اپنے محترم بزرگ نو سمجھ لوے ورنہ جنت جو جا نہیں سکدا ماں جنت ہے لیکن جنت بوہے دے بغیر دروازے دے بغیر باپ دے بغیر نہیں ملنی جے بندہ دروازہ ہی لاک کیتی پھر دے اندے کل چابی کوئی نہیں جاج ہی کوئی نہیں کہ دروازہ کیویں کھولنا ہے تے جنت کیویں داخل ہوئے گا اس واسطے ساری دنیا نو غیراں نو ایت پتہ ہے بھاویں غیر مسلم او ویکھن گے فضل یا شیخ غیر لوگ کہندے نے بزرگ آ جاؤ فضل عمی چاچا جی تسی آؤ اپنے بھائی دا باپ دا بھائی بنا رہے نے کتنے بھی دنیا دے اندر گئے گزرے لوگ نے تسی جاؤ کتے سفید والا والے نو ویکھن گے نا تو سٹوڈنٹ کہن گے انکل آپ بیٹھے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں بزرگ
बुजुर्ग होंदा है, लेकिन उस बुजुर्ग नूं साढ़े मुआशरे विच ये बना दिता गया है भी इस बाबे नूं है करोना, इस तू नफरत करो, दूर रहो। जिवें सफेद वाला वाला बंदा डॉक्टर कोल जावे, डॉक्टर दूर हो के पुछदा है, बाबा उत्थे बैठा रहे, ओ बाबा है कोई सप तो नहीं? घर जावे तो बाबे नूं आ जन, बाबा तू उसे भैंसां दे वाड़े सुत्ता कर, उत्थे रात नूं तेनूं नींद नहीं आउंदी, दुकान ते बैठा कर, बैठा तो मकान ते बच्चियां च ना बैठा कर, ए ना होवे कोई होर बीमारी लग जावे। बाबे नूं बला बना दिता गया है, जिहड़ा जन्नत दा दरवाजा आई, माड़ी जी बाबे नूं निछ आवे या छींग आवे, फिर वेखो बाबे नाल हशर की करदे ने। इस तरह का मुआशरा बनता जा रहा है। मदनी करीम रऊफुर रहीम रहमत लिलआलमीन ने फरमाया, लोगों ये जिहड़े सफेद सफेद वाल हैं, चिट्टे चिट्टे वाल हैं, जन्नत के अंदर मोतियां तो वध इन्हां दे चमकार लश्कार दे जगमग होएगी। इन्हां सफेद वालां दा जिवें गैर हया करदे ने अपनी फैमिली दे लोगां नूं वी, अपने बेटे दा, अपने नवासे दा, अपने पोते, अपने भतीजे दा, अपने भांजे दा, अपनी सारे खानदान दे लोगां नूं चाहीदा है, बेटियां नूं चाहीदा है उन्हां सफेद वालां दा लिहाज करन। ओ सफेद वाल किदां दे ने? सोने मदनी करीम रऊफुर रहीम रहमत लिलआलमीन ने दुनिया वालों नूं समझाया है, अगर दुनिया दे अंदर राहत सुकून आराम चाहते हो तो सफेद वालों का अपने बाप का ख्याल करो, दुखों तो निजात चाहते हो, बीमारियों तो बचना चाहते हो तो फिर बुरी मौत तो बचना है तो फिर भी अपने बाप का ख्याल करो, क्योंकि पहली रिश्तेदारी अल्लाह ने बाप की बनाई है। जे माल के अंदर रिज़्क के अंदर बरकत चाहते हो तो फिर भी अपने बाबे का ख्याल करो। अल्लाह के प्यारे मदनी करीम ने सानू समझा दिता, एक हस्ती है जिंदे बारे अल्लाह दे मदनी करीम भी फरमा रहे ने, कुरान भी दस रहे हैं, वह दिल कुर्बा तेरा सब तो वड्डा कराबदार तेरा बाप है। उस बाप दे उत्ते अगर बंदा पढ़ता जावे तो दुनिया वालों नूं सबक मिलता है, अगर कोई रिज़्क दे हुसूल वास्ते रिज़्क दी बरकत चाहता है तो फिर भी अपने बाबे दे सफेद वालों का हया करे, छोटे वालों का हया करे। अगर कोई बंदा दुनिया के अंदर इस दुनिया के अंदर मुस्कराहट चाहता है, खुशहाली चाहता है तो फिर इस तरह करे अपने बाप दे, बाप दी इतना हिफाजत ख्याल किया गया। फरमाया बाप जिंदा होवे तो उंदा ख्याल करो, अगर बाप जिंदा नहीं तो दुनिया तो चला गया है, उंदे भाइयों का ख्याल करो, अगर उंदे भाई भी नहीं तो उंदे दोस्तों का भी ख्याल करो। एक बुजुर्ग बंदा उंदी सारी जिंदगी तबो तो पता की होंदी है, वो कहंदा है कोई चीज मिले ना मिले वो दुआवां करदा रहंदा है, कुल्लमा दाखला अलैहा ज़करिया अल-महराब वजदा इंदहा रिज़्क़ा क़ाला या मरियम अन्ना लक हाज़ा क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह। एक बाबा बुढ़ा जरा सारी जिंदगी दुआवां करदा है, रब्बे हबली मिन सालिहीन, वो आके वेखदा है एक अल्लाह अकबर बीबी सैयदा तय्यबा ताहिरा, अल्लाह अकबर मरियम पाक नू के बीबी मरियम पाक अल्लाह अकबर अपने हुजरा मुबारक दे अंदर बैठी है, तींदे कोल इस तरह दे मेवे तो फल दा अनाज आए ने कि बाबा जी हैरान रह जांदे ने, ते शहरों बाजारों भी नहीं मिलते। पैगंबर कहंदा है बीबी वजदा इंदहा रिज़्क़ा क़ाला या मरियम, जदों बीबी मरियम दियो फल वेखे, ओ मरियम अन्ना लक हादा
ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਿਹਰਾਬ ਮੱਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੂਹਾ ਮੱਲ ਲਵੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਆ ਜਾਵੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ। ਭਾਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੰਦਾ ਮਰਦ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਔਰਤ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਦਰ ਮੱਲ ਲਵੇ। ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਜਰਬਾ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੁਫਰ ਇਸਲਾਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੁਰਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਹਦੀਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਮੌਲਵੀ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬਣਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਮਸਜਿਦ ਮਿਹਰਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਮਹਿੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਰੋਟੀ ਪਿੱਛੋਂ, ਰੋਟੀ ਮਿਹਰਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ। ਰੋਟੀ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਹੈ? ਜਿਹਨਾਂ ਮਿਹਰਾਬ ਮੱਲਿਆ ਹੈ। ਅੰਨਾ ਲਕੀ ਹਾਨਾ ਬਾਬਾ ਕਾਲਤ ਹੁਆ ਮਿਨ ਇੰਦਿਲਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਦੇਣ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਤਾਏ, ਨੇਕ ਨਸੀਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਬਣ ਵੇਂਦੇ ਨੇਕ ਸਬਬੇ, ਕਈ ਦੂਰ ਤੂੰ ਆ ਕੇ ਤਰ ਵੇਂਦੇ, ਕਈ ਨੇੜੇ ਤਸਲੇ ਮਰ ਵੇਂਦੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਦੇਣ, ਅੱਲਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵੇ। ਇਨੱਲਾਹ ਯਰਜ਼ੁਕੁ ਮੈ ਯਸ਼ਾਉ ਬਿਗੈਰ ਹਿਸਾਬ। ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਰੀਸ ਆਈ। ਕਿਵੇਂ ਰੀਸ ਆਈ? ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੂਰਾ ਮਰੀਮ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜ਼ਿਕਰ ਰਹਿਮਤ ਰੱਬੀ ਦਾਊਦਹੁ ਜ਼ਕਰੀਆ। ਸੈਯਦਨਾ ਜ਼ਕਰੀਆ ਪਾਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਉਹ ਪਿਆਰੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਤੋਂ ਪਿਆਰਾ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ। ਇਜ਼ਨਾਦਾ ਰੱਬਹੁ ਨਿਦਾਅਨ ਖਫੀਆ। ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਸੈਯਦਨਾ ਜ਼ਕਰੀਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਦਾ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਨਿਆਣੀ ਨਿਮਾਣੀ ਇਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ, ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਬੇਮੌਸਮੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮੌਸਮ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਔਲਾਦ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬੇਮੌਸਮੇ ਫਲ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਸਮਝੋ, ਕੋਈ ਦੌਲਤ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਨੋਟ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੋਟ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਦੁਕਾਨ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਕਾਨ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਬਾਬਾ ਔਲਾਦ ਮੰਗਦਾ। ਇੱਕ ਬਾਪ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਮਰ ਇਹ ਨੇਕ ਔਲਾਦ ਹੈ। ਵੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਅਜ਼ਮਾਇਆ ਬੜਾ ਹੈ, ਇਮਤਿਹਾਨ ਬੜੇ ਲਏ ਨੇ, ਪਰ ਆਖਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੈਨੂੰ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਦੇਵਣ ਲੱਗੇ। ਕਾਲ ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੁ ਕਲਿੰਨਾਸ ਇਮਾਮ, ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਇਮਾਮ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ? ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਅਕੀਦੇ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਅਵਲ ਇਮਾਮ, ਉਸਵਤੁਨ ਹਸਨਤੁਲ ਇਬਰਾਹੀਮ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਪਾਕ ਨੂੰ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਮੂਨਾ ਬਣਾਇਆ। ਲਕਦ ਕਾਨ ਲਕੁਮ ਫੀ ਰਸੂਲਿਲਾਹੀ ਉਸਵਤੁਨ ਹਸਨਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਉਸ ਮੰਗੀ ਹੋਈ ਦੁਆ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਮੂਨਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ।
जिन्हां इमामां दी पैरवी जायज है उन्हां दा जिक्र कुरान च है। असीं कहिंदे आं इमाम आजम इमाम उलंबिया है, लोग कहिंदे ने उम्मती ने, बस फर्क यह है वो आदन कूफे वाले नूं वड्डा बनाओ, हिंदुस्तान वाले नूं वड्डा बनाओ, निस्बतां करो ईरान की तरफ हिंदुस्तान की तरफ, असीं कहिंदे नहीं सोने मुहम्मद जवान की तरफ निस्बतां करो। खैर जिहड़ी बात मैं सुना रहा, قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي جتھے ویکھو بابا اپنی ذریت دیاں باتاں کردے کتنا دیا باتاں تانوں سناواں اللہ پاک نے دنیا والوں نوں فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا सोनिया मालिका तेरा घर असी चुनाई कीता है, वो तैयार कर लिया है, हुण साडी ये अपील है कि साडियां कोशिशां ते कावशां तू कबूल फरमा, तेरे बगैर कबूलियत आली कोई होर हस्ती है कोई ना, तो सानू मजदूरी दे तो पूरी दे, मजदूरी दे तो पूरी दे। बाबा तू केरी मजदूरी मंगदा है, वेखो वेखो सारी दुनिया अल्लाह अकबर वेखो बीवी मंगदी है तो होर चीज़ा मंगदी है, बेटी मंगदी है, औलाद मंगदी है, भाई मंगदे ने तो होर चीज़ा मंगदे ने। बाबा कहंदे रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक। अल्लाह मैनू तो मेरे लाल इस्माइल मेरे बच्चे नू फरमा बरदार अपना बना, तो जेरी कुदूसी जमात का तू वादा किया ही, जेरी जमात पैगंबर रसूलों की पाक वादा की आनी है वो भी मेरी नस्ल में पैदा कर। रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम। अल्लाह जिवें असा तेरा घर वड्डा बनाया है, जिना जग दा वड्डा है, जहान दा वड्डा है, जमीन दा वड्डा है, आसमान दा वड्डा है, तेरे सारी जहान दा वड्डा है, जिनू तू साकीए कौसर बनाया है, शाफीए माशर बनाया है, जिनू अल्लाह पाक तू सारी मखलूक दा ताजदार सरदार खातम नबीजीन बनाया है, उस पैगंबर नू मेरी नस्ल तो पुश्ती चू पैदा कर दे। मालूम होता है बड़े दुआवां कर दें बाबे सफेद वाला आले, सफेद वाला आले दुआ ना करें ते छोटे छोटे बच्चे कदे मुसल्ले ते खलो के कुरान ना सुना सके, औलाद नू जिहड़े बख्त लगदे न खुशहालियां आउंदियां न खुशकिस्मतियां आउंदियां बरकतां आउंदियां न अल्लाह उप्पर इज्जतां मिलदियां न, उंदे अंदर एक चीज आउंदी है कि बाबे की दुआ आउंदी। एक दलील नहीं, मेरे कहने का मकसद है कि हर माई और हर भाई अपने बाबे नू राजी कर लवे। क्यों? बाप राजी तो अल्लाह राजी, बाप नाराज तो अल्लाह सोना नाराज है। दुनिया वालों नू समझाया मैं अपने बाबे इब्राहिम की दुआवां दा समर मेहनत दा सिला हाँ। वेखो जरा कौन फरमा रहा है? सोना मुहम्मद पाक फरमा रहा है। इस तरह समझ लवो, ये जरूरी नहीं कि तुहाडे होंदियां तुहाडी दुआ दा समर आ जावे, वो तो बड़ी बात है, लेकिन ये भी हो सकता है जदों अल्लाह चाहता है कई हज़ार साल बाद अल्लाह ने वो दुआ दा समर अल्लाह ने मुहम्मद पाक नू भेज दिता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह आप फरमांदे इज़नादा रब्बहू निदान खफिया, साडा बंदा
इवें आवाज पुशीदा दे नाल हौले हौले अपने दिल सोचन लगा, अल्लाह ये अपनी बंदी नू बेमौसमा चीजा देने तो मैं जो कदों दा तरसदा पिया हूं लिखा ज़करिया रब्बहू कौला रब्बी हबली मिल्लतुन कदुर्रियतन तय्यिबा। उसी वक्त सैयदना ज़करिया पाक ने अपने परवरदिगार दे अगे अपीला तो अपने दिल दिया उम्मीदा तो मंगा तो आसां तो अल्लाह अकबर फरियादा शुरू की दिया, अल्लाह तेरे कोल मैं ज़ुर्रियतन तय्यिबा औलाद मंगदा तो साले मंगदा नेक मंगदा तो अच्छी मंगदा। अल्लाह पाक ने फरमाया साडा बंदा बार बार दुआ कर रहे हैं, यार सुनी वो यार सुमिन आलिया को अल्लाह अता कर दे मेरा वारिस आले याकूब दा वारिस। हर बंदा वारिस मंगदा है। अल्लाह पाक ने फरमाया वा ज़करिया इज़ नादा रब्बहू रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन वअंता ख़ैरुल वारिसीन। बाबे जितने सफेद वाला वाले छोटे बाला वाले उन्होंने चाहिए है वसीउ ज़र्फ बन के अपने बच्चियां वास्ते बार बार दुआवां करन। जिमें दुआ करते जाएंगे उमें रहमत दे बूए खुलते जा रहे। तो बाप दुआवां करते हैं औलाद नूं भी ख्याल करना चाहिए है कि दुआ मंग मंग के एक मैनू लभिया है उन्होंने तो मैं उन्हां दी भी कदरी करा। उन्होंने अल्लाह अकबर सारी जिंदगी दी तबो दो فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ। जी मैं बीबी ने मेहराब मलिया है ना, बाबे ने आख्या चलो इनू मेहराब चू फल मिल दें तो मैनू भी बच्चा मिल जाए। हूँ सारी दुनिया नू कुरान दस रहा है जिन्हें जिन्हें कोई मुरादा पूरियां करानियां हैं मुर्दियां कोल ना जावे शजरां कोल ना जावे ओ लोगों अग दे अगे ना जावे दुनिया दे अंदर अल्लाह अकबर मिट्टी दे ढेरां कोल ना जावे बल्कि आवे मेहराब मल लवे। क्या करे एह कुरानी अकीदा वहुआ कौइमु युसल्ली फिल मेहराब। वो मेहराब के अंदर नमाजा पढ़ी जा रहा है रो रहा है। अल्लाह फरमांदा है वो मेरे फरिश्ते जाओ मेरे रोंदे बंदे नू हसा दो मेरे रोंदे बंदे नू तुसी समझा दो कि जरा वसीला ते हीला मेरे दर ते करदा पिया है जरा तरला ते अल्लाह पर मेहनत पोरिया मेरे दर ते करदा पिया है उनू समझा दो। अल्लाह युबशिरु कबीर मेरे यार तेनू अल्लाह ने बिशारत दिती है वजा करिया इज नादा रब्बहू ओ मेरे ज़करिया या ज़करिया इन्ना नुबशिरुका बिगुलामिन इस्मुहू यहया। मेरे यार ज़करिया तेरा मेहराब च रोना ते खलोना अल्लाह नू इतना पसंद आया है कि अल्लाह करीम ने हुण तेनू बेटा दिता है बरखुरदार दिता है लाल तबाल दिता है इस तरह का बेटा दिता है। सुबहान अल्लाह के दुनिया वाले नू समझाया मेरे यार तेनू अल्लाह ने इस तरह का बेटा अता फरमाया है जिंदा नाम ही अल्लाह ने खुद इंतखाब फरमाया है। अच्छा वो बेटा किस तरह का है मालिक दुनिया वाले नू समझा रहे हैं ओ दुनिया दे अंदर जिक्र करन वाले हो जिंदगी बसर करन वाले हो फस्तजबना लहू व वहबना लहू यहया
अल्लाह आप फरमांदा है मेरे यार असौदा ना यहया रखे तो है किस तरह का अलम नजअल लहू मिन कब्ल समिया। फरमाया लोगो ना दा इंतखाब भी अल्लाह ने इस तरह का किया कि पहले भी इस ना दा कोई जाया तो आया ही कोई नहीं। आदन जी अल्लाह ने पुत्र दिता है मोबी साहब इदा दा ना रखो कि किसी होर दा ना होवे ही ना। किवें ये माँ बाप की शौक होंगी कि पुकारीए तो अस कहीए। अल्लाह फरमांदा है साढ़े बंदे की दुआ मंजूर हो गई असा ऐलान किया ओ मेरे यार मुसद्दिकम बिकलिमतिम मिनल्लाही व सय्यदन व हसूरन व नबियन मिन सालिहीन। असा अपने फजल दे नाल तेरू बेटा ता फरमाया है तो है भी इस तरह का जिनू अल्लाह ने अपने फजल नाल सारे लोगों का सरदार तो सैयद भी बनाया है वाले इस तरह का हसूरा। अल्लाह फरमांदा है साडा यार इस तरह का है जरा औरतों के नाल भी रगबत ज्यादा नहीं रखता रन मुरीद नहीं। अल्लाह बेटा इदा का दिता है जरा बाबे का फरमा बरदार है। अक्सर औलाद हसूरा का माना पढ़ो अल्लाह फरमांदा है असा बाबे नू बेटा इदा का दिता जेरा अल्लाह अकबर औरतों वाली तरफ रगबत नहीं रखता। साढ़े जितने दोस्त अवाम तो लैके हुक्मरान तक इमाम तो लैके मुक्तदियां तक मजहबी लोग अक्सर खा किसी खाते दे इस तरह के नहीं हो रहे कि औरत के मशूरे से चल दे भाई नू छोड़ देंगे बाबे नू छड़ देंगे मां नू धक्के देंगे एक बीवी की गल मननी। सुनो यार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्बे कियामत लोगों का हाल होएगा यारा दोस्तों की तो बीवियां की इज्जत करेंगे तो मां बाप नूं धक्के देंगे। ओ टाइम आया है अल्लाह फरमांदे मेरे यार यहया असा तेनू बेटा ता किता है आतैना हुल हुक्म सबिया जिनू असा दाना बच्चा बनाया है बचपन तू ही सियाणा बना दिता। अल्लाह वो किस तरह का बचपन तू फरमाया वो इस तरह का है वो अल्लाह फरमांदा है وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا نہ تو ماں باپ دا نہ شکرات نہ فرمانے وہ تو اس طرح دا جوانے کہ اللہ نے انہوں عظمت عطا کیتیاں شانہ عطا کیتیاں مقام عطا کیتیاں اللہ ہے کس طرح دا یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ लोगो चेरे मां बाप दुआवां मंगदन उन्हां नूं अल्लाह बेठा देंदा है ते यहया देंदा है। अल्लाह तो यहया किस तरह दा है बाप ना होवे ना साडी तुहाडी कोई कीमत नहीं। बाप दुनिया तो चला जावे शरीयत नूं वेखो शरीयत दसदी है जींदा बचपन दे अंदर वाले दुनिया तू चला जावे ना अलम यजिद यतीमन फावा। अल्लाह फरमांदा है असानू यतीम बनाया है वातुल यतामा अमवालहू वबतलुल यतामा। अल्लाह आप फरमांदा है इन्हां यतीमां दा ख्याल करो इन्नल्लज़ीना याकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मा। अल्लाह आप फरमांदा है लोगो वला तक़रबू मालल यतीम यतीम इन जेरे इन्हां दे माल दे करीब ही ना जाओ इन्हां दे घरों खाना इवें है जिमें अग दे अंगारे तो अग नू खाना होवे। अल्लाह अकबर
यतीम किनू आदि जिंदा बाप फोत हो जावे, दादा जिंदा होवे, बाप दुनिया तू चला जावे, फिर देख लवो हालत बन दी है। अल्लाह कहते ने जी ये यतीम हो गए ने, इन्हों इस तरह करो, हूँ इन्हों का कोई हिस्सा नहीं, इन्हों विरासत ना दो। अल्लाह फरमा रहा है ओ लोगो वेखो वेखो, वालिद है तो विरासत तुहानू मिल रही है, वालिद नहीं तो विरासत ही कोई नहीं देंदा। वइज़ा हज़रल क़िस्मत उलुल कुर्बा वल यतामा, ओ लोगो जे दाता तकसीम करना लियो, अगर तुहाडा भतीजा यतीम तुहाडी विरासत दे करीब होवे, या तुहाडी भांजे यतीम तुहाडे करीब होवे, तो तुहाडे पोते यतीम या तुहाडे नवासे यतीम तुहाडे करीब होवे। कुरान पढ़ रहे हैं, वइज़ा हज़रल क़िस्मत उलुल क़ुर्बा, जिस टाइम तुसी किसे फौतशुदा बंदे दी विरासत तकसीम करो, तो देखो जे साडे न्याणे तो साडे भाई जेरे फौत हो गए उंदे न्याणे भी हैं। अल्लाह अकबर, जे साडे न्याणे तो जेरे साडे दामाद फौत हो गए उंदे न्याणे भी हैं। फरमाया उलुल कुर्बा वल यतामा, उन्होंने भी विरासत दी जो कुछ हिस्सा, लै रहन जोगी, सकन जोगी, मकान जोगी, दुकान जोगी, कोई जायदाद दे दो, ये तुहाडी अल्लाह की तरफ रहमत वाला कम। हिस्सा मुकर्रा नहीं किया, बंदे नू अजमाया है कि आज उन्हों का बाबा चला गया, कल तुसी भी चले जाओगे। आज मेरी वाली कल तेरी वाली, ये रास्ता ही चल चला कर है, जरा संभल के चल। मेरे कहने का मकसद है, बाप दुनिया तू चला जावे तो दादे की विरासत नहीं मिलती, दादा जिंदा होवे बाप चला जावे तो दादी की विरासत नहीं मिलती। दुनिया वालों ने समझाया, वो लोगो बाप इस तरह की अजमत वाली चीज़ है, जिन्हों अल्लाह ताला ने शान वाला, मकाम वाला, इज्जत वाला बनाया है। फरमाया रब्बना अग़फिर ली वाले वालिदैया, ओ मेरे वाला पाका, मेरे माँ बाप की बख्शिश फरमा दे। किवें बख्शिश कर? फरमाया लोगो वेख लवो, दुनिया के अंदर अल्लाह ने रहमत वाली हस्ती बनाई है, तो वालिद नू बनाई है, किसे ते कोई साया कर दे पर बंदे ते वालिद साया कर दे। क्यों साया कर दे? अल्लाह ने कुरान दे अंदर, सच दे ऐलान दे अंदर, हक दे बयान दे अंदर, मिठड़े कलाम दे अंदर, दिलां दे नूर दे अंदर एक बात समझाई है कि कोई किसे वास्ते नबीना नहीं होया, बाप अपने बेटे वास्ते अंधा हो गए। वबयज़्ज़त ऐनाहु मिनल हुज़्न, अखा सफेद कर बैठा है बेटे नू रो रो के। ओ लोगो, अजे भी बेटे अपने बाबे की कदर ना करन और बाप नू कुछ ना समझन। कुरान गवाही देता है कि बाप नु अपनी औलाद नाल इतनी मुहब्बत होंदी है कि बाप अल्लाह उपर कोई किसे नाल प्यार करता है, बाबा अपने बेटियां दे वास्ते सारी दुनिया दी अल्लाह उपर तबो दौत कोशिश करता रहता है। बैरून मुल्क में वेखे, जेरे लोग बैरून मुल्क जा रहे ने या चले गए ने या तजर्बा करके आ गए ने, वो तीन चार तोहफे लेके आए। एक तो उन्होंने उत्थे जांदियां शूगर लग गई, क्योंकि बार बार पिछे ले कहते भेज दे पैसे, वो उत्थे मेहनत कर करके इत्थे जो भेजा ने भाई अपने ना कर गए, जो भेजा ने औलाद उड़ा गई। जेरे बैरून मुल्क गए ने शुगर नहीं लगी तो छेती नाल जवानी है सफेद बाल आ गए, दूसरे तोहफा मिल गया। अगर ये दो चीज़ा भी नहीं हुई तो फिर हाल ये बनिया है
कि बंदे नू फिगर कर करके सफेद वाला नहीं, सिर दे वाल उतर गए, बंदे दे हालू बेहाल हो गए, कि बाबे जी का सर वेखण दा नहीं, क्यों उड़े ने वाल, ये परदेस च रहा है, फिक्र करता रहा, इंदा दिमाग फटिया नहीं, पर दिमाग बार बार औलाद दे फिक्र चलता रहा है। अगर तीन चीज़ां भी ना समझो तो इनू रिज़्क दी तलाश च जो इबादत आई उस तलाश च बैरून मुल्क एक दिन औलाद दी रोजी दी खातर इनू हाथ कड़ी जरूर पहनाई गई है, जेल जरूर जाना पिया है, इन्हें कोल कोई ना कोई कागजा की कमी आई, तो यह रिज़्क के पिछे दौड़ता पिया है। चार तोहफे मैं वेखे परदेसियां नू मिलदे, तो घर आ जावे ना बाबे 20 साल गुजार के, ना घर वाली उन्होंने समझती है, ना बेटे उन्होंने एहसान समझते, जिन्होंने मकान दुकान बना के भाइयों जिन्होंने अल्लाह उपर उन्होंने इज्जत दिती है, वो भाई भी अपना कुछ नहीं समझते। बाबा हाजी अकेला रो रो के अल्लाह उपर जिंदगी गुजारता पिया है। हर एक दी माफी है, पर जेरे हुकूक खा जांदे ने इन्हां नूं तलाफी करनी पैगी। अल्लाह मैं केरी केरी बात सुनावा, यकीन करो मेरे कोल मवाद इस उनवान ते इतना ज्यादा है कि कमा हकूम मैं बयान नहीं कर सकता। तेरी दिल दिल दर आस है, उम्मीद है, मेरे दिल शौक है, अल्लाह करे चिट्टे चिट्टे वालों का सफेद वालों का जिमें अल्लाह ख्याल कर दे, जिमें गैर ख्याल कर दे, जिमें अपनी औलाद भी ख्याल करे। अल्लाह फरमांदा है जदों मेरा बंदा सुफैन वाला ला इना यरफौ यदेही लेही अयरुदहुना सिफरा, जिस टाइम दुआवा करदा है रब हबली मिना सालहीन, फरमाया उस सफेद वाला ले बाबे दियां दुआवां अल्लाह इवें कबूल करदा है। फबशरनाहु बिगुलाम हलीम, अजे दुआ दे अल्फाज जबान तो जुदा नहीं होंदे, अल्लाह सफेद वाला दी लाज रख के खुशखबरी बेटे तहम्मल वाले दी दे देंदा है, हौसले वाला। आना समरा तो दावत दी अभी इब्राहीम, लोगो जितनी दुनिया के अंदर नेक साले औलाद है अक्सर अपने बाबियां दी दुआवां दा समर। सफेद वाला नू चाहिदा है बददुआ ना देवन, भावे औलाद ना फरमान ही क्यों नहीं, दुआ कर देना मैं, दुआ कर देना मैं, अल्लाहुम्मा हदी कौमी, अल्लाह साडी कौम नू साडे बच्चियां नू इन्हां नू हिदायत दे दे। फरमाया हाल बनिया जदों बाबे नू अल्लाह ने अल्लाह उपर अकलौता बेटा मई हाजरा तू दे दिता है, तो बाबा आया है बेटे दी खिदमत दे अंदर दुनिया वालों नू कुरान समझा रहा है। या बुनैया इन्नी अरा बिल मनाम अन्नी अज़बहुका, ओ मेरे बच्चे मेरे बरखुरदार, इन्नी अरा फिल मनाम, तेरा क्या इरादा क्या ख्याल है, रात में ख्वाब च वेखे। हुण तो नाफरमान औलाद जिहड़ी है वो बाबे की बात नू कुछ नहीं समझती। ये फैजाने नजर था या कि मकदम की करामत सिखाई, किसने इस्माइल तो आदाब फरजंदी, यकीन करो कुरान गवाए मेरे कोल जरे और आके नो सारे और आग गवाहन, इतनी ज्यादा मवाद मेरे कोल है कि अल्लाह पर रात बीत जावे हयात बीत जावे पर बाद दे बयान करन दा हक अदा नहीं हुंदा। बाबा नू वेख के कहंदा है बेटा बाबा
तुसी अल्लाह दे पैगंबर हो तो तुहाडा ख्वाब अल्लाह दी तरफों वही होंदे। पता चलता है पैगंबर दी बात ते इस वास्ते यकीन करींदा है, पैगंबर दा ख्वाब भी पैगंबर दी बात भी अल्लाह दी तरफों होंदी। उम्मती दी बात पैगंबर दी बात दा मुकाबला नहीं कर सकती। जदों उन्हें गुफ्तगू की ना एक अकीदा बना लवो, फंजुर मादा तरा, तेरा क्या ख्याल है मेरे बेटे। वो जिमें बोलता पिया है अल्लाह रसूल दी बात नू कुरान बना दिता है। मेरी बात समझते हो? सानू कहते ने तुसी अहल हदीस क्यों हो? मैं अर्ज करता हूं ना अल्लाह रसूल दी बात नू कुरान बनांदा है, इस वास्ते रसूल दी हदीस दी तरफ असा निस्बत करते हैं। फंजुर मादा तरा, उधरू बेटा पैगंबर ते रसूल है। अल्लाह फरमांदा है फरमा बरदार ताबेदार शब जिंदादार नेकोकार। बेटा कहंदा है या बदी फाइमा तुमर, एक बात जिमनन में दरमियान चकीदे दे तौर ते दसी जावा, किसे दी बात नू अल्लाह कुरान नहीं बनांदा, पैगंबर दी गुफ्तगू नू अल्लाह ने कुरान बना दी। जिमें जिमें बोलता गया है अल्लाह उवें तोलता गया है, पैगंबर नाल बात हो रही है, पैगंबर दी बात नू अल्लाह कुरान बना लिया है। तो बाप नू अल्लाह बाप भी पैगंबर, बेटा भी पैगंबर, अजमत वेखो। बाबा ने फाइल सदा जी दुनी इंशाअल्लाह मेरा साबरी, बेटे ने बोल लू अल्लाह ने कुरान बनाया, मेरे बाबा जी में तेरी मर्जी। कुरान दस दे एक तो पैगंबर दी बात अपनी तरफों नहीं होंगी, अल्लाह की तरफों होंगी। पैगंबर भावें बाप होवे, पैगंबर भावें बेटा होवे, ओ बाप भी पैगंबर बेटा भी पैगंबर। पर दुनिया वाले नु समझाया इफाल मत उमर सदर दुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु अय्या इब्राहीम प्यारा खलीलुल्ला खरा तारो सबर विच तारहा, दुंबा कुठा बदले इने जिंदा खरा दिलबर। ओ मेरे इब्राहिम पाक, मौतो हयात तेरे हाथ च नहीं, तेरी छुरी विच नहीं। ए नहीं जो जिनू तू मारे हो मर जावे, मरेगा वो जिनू अल्लाह मारेगा। बाप बेटा रल के चल पई, हसदी खरी तकदीर के मैदान विच पूरी थई, वा खाब दी ताबीर के एक दे कुसन दे शौक तू गर्दन जरा हलदी नहीं, मेदे कुहन दा शौक के लेकिन छुरी चलदी नहीं। क्यों नहीं चलदी? अल्लाह चलन देंदा नहीं, छुरी थई मजबूर है। कुर्बानी इस्माइल दी अल्लाह तू थई मंजूर है, वना देना हो अय्या इब्राहीम कद सादा को दरोया। ओ मेरे यार, तेरे बस नहीं तू किसी की गर्दन वढ़ देवे,
ये तो आ दिन जनाब एक एक कोल डरते फिर दिन मुर्दे दे ना ते ग्यारी दा दुध नहीं दवोगे तो दुध खत्म हो जाएगा। अल्लाह फरमाते साडा पैगंबर वेखी जरा छुरी भी तेज छुरी कह रही है तेज छुरी लैके पत्थर नु मारदा है पत्थर कई टुकड़े हो जाता है लेकिन बेटे दी नरम नाजुक गर्दन ते चलांदा है खराश ही नहीं होंदी। क्यों नहीं होंदी खराश? अकीदा बनाओ जिन्हों अल्लाह मारे वो मरदा है जिन्हों खलीलुल्लाह मारे उन्हों नहीं मार सकता। कोई ये नहीं कह सकता कि उत्तू उत्तू छुरी फेरदा आई नहीं वो सच्चे दिलों छुरी फेरदा आई। अल्लाह फरमांदा है मेरे यार ठीक है तू ज़िबा कर रही है लेकिन मैं जिन्हों ना मारा तू अल्लाह दा खलील भी नहीं मार सकता। अल्लाह इन्हों जिंदगी क्यों दिती है? फरमाया मेरा भी फरमा बरदार है अपने अब्बे दे बाबे दे बाबे बुजुर्ग सफेद वाला ले दा भी फरमा बरदार अब्बे दा फरमा बरदार मौत दे मुंह चू बच जाता है। जेरे जेरे बीमार हो अच्छा पता ही उनकी फरमा बरदारी किदा दी है? सिर्फ कुर्बानी वाली नहीं एक जवानी वाली भी है। बाबा गया है बुआ खड़कांदे मंदर कल्ला कौन है दरवाजा खड़कान वाला? जी मैं इस्माइल नु मिलना है सैयदना इस्माइल पाक नु मिलना है अलैहि सलात व सलाम। वो शिकार दे गया है घर नहीं आएगा। फरमाया औरतां दी कसरत मदनी पाक ने जहन्नम च वेखी है तो पूछे ये जहन्नम च क्यों हैं? फरमाया ये अपने खावन दी ना शुक्री कर दी हैं। बीबियां दी आदत है मर्द भावें शुगर ले लवे भावें सिर दे वाल सारे खत्म करवा लवे भावें सफेद वाल ले लवे भावें बीमारियां उठा लवे भावें वतनों बेवतन धक्के खा के जेलां भुगता के आवे औरत दी अल्लाह पर आदत है घर च नमक नहीं होएगा तो फिर भी इंदी अल्लाह खाना खराब कर दे ना शुक्रिया। औरतां सैयदना इस्माइल पाक नूं मिलन वास्ते बाबा आया सफेद वाला ला तो बीवी ने इस्माइल पाक का शिकवा किया तो बाबा जी कहते ने अच्छा आ जा मैं तुनू मेरे सलाम आखी तो नाले उन्होंने आखी अपनी चुकाट कर दी जरी चौखट तब्दील कर ले। वजह की है वजह बाप दी है बाप बाप होंगे बाप दुनिया के अंदर वेख लवो लोग दरवाजे नू मंदन बाप नू मंदन बाप दरवाजा खुलेगा तो मस्जिद आओगे दरवाजा खुलेगा तो जन्नत जाओगे। दरवाजा अल्लाह ने बाबे नू बनाया है बाप बाप होंगे किवें बाप होंगे? एक नौजवान मेरे मदनी करीम की खिदमत आया है आके कहना है अल्लाह के प्यारे महबूब मेरा जरा बुढ़ा बाबा है वडेरी उम्र का बाबा है मेरे को पूछे बगैर मेरिया चीजा ले जाए। एक बात याद कर लवो नौजवानों रब्बिर हम हुमा कमा रब्ब यानी सगीरा मल्लम यरहम सगीरना वलम युहक्किर कबीरना लैस मिन्ना। किस किस बात नु सुनावा? फरमाया जेरे ए बुढ़े बाबे ना वडेरी उम्र आले जदों वड्डी उम्र नु पहुंचदे न ते ए बच्चे बन जांदे न। हुण तुसी उधार उतार दो औलदिन सालिह यदऊ लहू जिमें मस्जिद बनाना सदका जा रही है इवें औलाद का नेक होना दुआ करना भी बहुत बड़ा सदका जा रही है। सुबहान अल्लाह हक नहीं अदा होना जो बात मैं सुनाना चाहना। फरमाया लोगो वेखो अल्लाह पाक ने जेरे बाबे बनाए ए वडेरी उम्र आलिया माया वडेरी उम्र आले बाबे इन्हों अल्लाह पाक ने बचपन दे दिते
हूँ उधार उतारो जिमें बचपन तुम उठा लेंदे हैं तुसी भी बाबे नूं तकलीफा ना दिओ कंधे ते उठा लो। सऊदी अरब च मैं एक बंदे दी अल्लाह अकबर अखबार च रिपोर्ट पढ़ी है, वो एक भाई जज कोल चला गया है कि मेरे भाई की उम्र 70 साल है फिर भी कहता है अम्मी की खिदमत मैं करनी है, ये आप तो चल फिर नहीं सकता, तुसी अम्मी की खिदमत मेरे जिम्मे लाओ, मेरी 50 साल उम्र है। दो भाइयों केस किया है, वह आता है अम्मी की खिदमत बाबे की मैं करनी है, वह आता है मैं करनी है, पता इवें चलता है। जज ने आख्या है बाबा 70 साल आले बेटे तू तो आप नहीं चल सकता, हुण तेरी अम्मी इस दे ख्याल इसकी हिफाजत देंदे है, ये कुछ चल फिर सकता है। वह बंदा रो रो के 70 साल लग जाता है, मेरी उम्र की वजह तू मेरा भाई मेरी अम्मी नू लै गया। अल्लाह इस तरह की औलाद ना बनाओ जिमें शेख अकरम सुराब सैकल वाले की औलाद है। असा तो सारे अखबारों खबरों च वेखे ना, 3 दिन उनकी मैयत हस्पताल रखी रही, कोई लाश लैन वाला नहीं आया, ना जाने वो बाबा मरिया किवें हो सी। अक्सर वडेरे औलाद दे दर तू बाप मर जांदे, बेटी दे दर तू मां मर जांदी। मैयत व मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज़ फकअन्नमा कतल नास जमीया व मन अहया फकअन्नमा अहया नास जमीया। एक नू बचाना सारे जग नू बचाना है, एक मां बाप नू बचाना सारे जग दियां दुआवां उठानियां है। पर वेख ले बाबा सुनदा है कि मेरे बेटे ने मदनी पाक नू शिकायत कीती है, बाबियां दी आदत है आप सुदियां आप खुरदियां अलहदगी बैठ के बातां करना शुरू कर देने। बाबा दै बेटा काश तेनू याद होया, तेनू बैठना सिखाया, तेनू खड़ा होना सिखाया, तेनू बोलना सिखाया, तेनू चलना सिखाया, तेनू मुआशरा सिखाया, दुनिया वालों नू दस्या। मां चांद दी माने दुंदी है, मां अल्लाह अकबर इस तरह होंगी है जिमें चांद अंधेरे में रोशनी दिखाता है, तो बाप सूरज की मानद होता है। मां खड़ा होना सिखाती है तो बाप खड़ा रहना सिखाता है, मुआशरे में मुकाबला इवें करना है। जवान मर्दी बाबा सिखाता है, दुनिया वाले नू समझाया लोगों मदनी करीम दे अल्लाह अकबर पैगाम सुन दिया ही। जवान दी शिकायत ते बाबा ही में आप सुदियां गा बातां करन लग गए, अपने दिल च अल्लाह दा अर्श जोश जाया, अर्श हिलन लगा। जबराइल जल्दी जा मेरे मदनी पाक नू आख, अगर अल्लाह अकबर फैसला बाद करे पहले बाबे दे बोल ते बातां सुन लवे। सोने मदनी पाक ने वेख्या बाबा है तो अल्लाह अकबर बाबा जी अल्लाह का आर्डर ही में पहले तुसी भी अपना वादा सुनाओ, तुहाडे बेटे ने कोई शिकायत लाई है तुहाडी तुसी तो सुनाओ। बाबा कहंदे मैं केरियां फरमाया जेरियां तू अलहदगी विच बातां कीतियां, अल्लाह अकबर हाल बनदे। बाबा दे सुनिया मैनू बैठना सिखाया, इनू चलना सिखाया, इनू खाना सिखाया, इनू दिलेरी सिखाई, इनू तिजारत सिखाई, इनू बहादुर सिखाया, इनू अज अल्लाह अकबर राणा राजा बनाया, इनू चौधरी बनाया, इनू मलिक बनाया, इनू मियां बनाया, इनू दुनिया के अंदर सेठ बनाया, इनू बड़ा फैक्ट्री मालिक बनाया, इनू बड़ा कुछ दे के आया। मेरे खून पसीने से सारी जिंदगी गुजार गुजार के हुण कहंदा है कि बाबा क्यों ले जांदा है। बस इतनी बात सोने सुनी तो सोना भी रोवन लग पिया है। सोना जग दा सोना जहान दा सोना रहमान दा सोना सोना वमन अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन वलिकुल्लि नबिय्यिन फिल अनाम फदीलतुन व जुमलतुहा मजमूअतुल लि मुहम्मदी मा इन रअयतु वला समितु बिमिथलिही। एक ला
ਜਨਤ ਚ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦੀ ਸੀਰਤ ਸੂਰਤ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਮਜਮੂਆ ਸੋਹਣਾ ਮਦਨੀ ਕਰੀਮ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿਸੇ ਅੱਖ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਕੰਨ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਰੱਬ ਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਮਦਨੀ ਪਾਕ ਜਦੋਂ ਰੋਵਣ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਰਸ਼ ਹਿੱਲਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਾ ਮਦਨੀ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਉਹ ਬੇਟੇ ਤਾਲੀਆ ਸ਼ਬਾਬ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਗਣਾ ਲਿਆ, ਇਧਰ ਆ, ਤੂੰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਏ ਤੇ ਤੇਰਾ ਮਾਲ ਵੀ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਏ, ਹੁਣ ਬਾਪ ਭਾਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਚੇ ਜਾਂ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਵੇਚ ਦੇ, ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਫੈਸਲਾ ਏ, ਬਾਬੇ ਦੇ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਲੈਂਦੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਬਤਦਾ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਏ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਨਿਜਾਤਾਂ ਮਿਲਦੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਧੱਕੜੇ ਖਾਂਦੇ ਪਏ, ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਧਾਰ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਉੱਪਰ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਡੀ ਔਲਾਦ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਵਾਸੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰਨ। ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਸੁਣੋ, ਬਾਪ ਦਾ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਭਾਵੇਂ ਸੈਯਦ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਵੇਂ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਉਹ ਮੇਰਾ ਲਾਲ, ਮੇਰਾ ਬਾਲ, ਮੇਰਾ ਬਰਖੁਰਦਾਰ, ਇਰਕਮਨਾ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਸ਼ਤੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਗੁਰਬੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਛੋਟੀਆਂ ਬਿਰਾਦਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹੋਰ ਮਖਲੂਕ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਆ ਮੇਰੀ ਕਸ਼ਤੀ ਵਿੱਚ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੀ ਸੈਯਦ ਹੀ ਆ ਬੈਠ ਜਾ। ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਸੈਯਦ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਕਾਲਾ ਸਾਈ ਇਲਾ ਜਬਲੀ ਯਾਸਮਨੀ ਮਿਨਲ ਮਾ ਲਾਸਿਮਲੀਓ ਮਾ ਮਿਨ ਅਮਰੀ ਲਾਹੀ ਲਾ ਮਰਮਾਨਿਮ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਜਬਲ ਤੇ ਪਹਾੜ ਤੇ ਚੜ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈ, ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੇਗਾ ਇਲਾ ਮਰਹਿਮ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਈ ਉਹ ਬਚੇਗਾ। ਹਾਵ ਹਾਲ ਬੈਨਾ ਹੁਮਲ ਮੌਜ, ਅਜੇ ਬਾਪ ਬੇਟਾ ਗੁਫਤਗੂ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਗੁਫਤਗੂ ਵੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਵੀ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਪਾਣੀ ਦੀ ਥਪੇੜ ਲੱਗੀ, ਤਮਾਚਾ ਲੱਗੇ, ਤੇ ਬੇਟਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਗੋਤੇ ਖਾਵਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਫਕਾਨ ਮਿਨਲ ਮੁਗਰਦੀਨ, ਮੇਰੀ ਆਖਰੀ ਬਾਤ, ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਜਿਹਨੂੰ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਉਸ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪੈਗੰਬਰ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਖਲੀਲ ਪਾਕ ਅੱਲਾਹ ਉੱਪਰ, ਅੱਲਾਹ ਉੱਪਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਵਣ ਦੇ ਆਵੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਤੋਂ ਦੁੰਬਾ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ। ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਬਣਾਓਗੇ ਤਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਬੂਲ, ਜੇ ਅਕੀਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਵਮਈ ਯੁਸ਼ਰਿਕ ਬਿੱਲਾਹ ਫਕਦ ਹਰਮ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਅਲਜੰਨਾ ਲਇਨ ਅਸ਼ਰਕਤ ਲਯਹਬਤਨ ਅਮਲੁਕ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਿਰਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅਮਲ ਕੋਈ ਵੀ, ਹੱਜ ਵੀ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਵੀ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਸਖਾਵਤ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਤੇਰਾ ਹਾਲ ਕੀ ਬਣਿਆ ਹੈ? ਵਨਾਦਾ ਰੱਬੀ ਮਿਨ ਅਹਲੀ ਵਇਨਾ ਵਅਦਕਲ ਹੱਕ। ਨੂਹ ਪਾਕ ਆਖਣ ਲੱਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਤੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੀ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਤੇਰਾ ਪੱਕਾ ਹੀ, ਸੋਹਣਿਆ ਮਾਲਿਕਾ, ਇਹ ਯਾਰ ਉਠਾ ਦੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਸੱਚਾ ਹੀ, ਵਾਅਦਾ ਤੇਰਾ ਪੱਕਾ ਹੀ ਮੇਰੀ ਆਲ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਆਲ ਜਿਹੜੀ
ليس من اهلك انه عمل غير صالح جیرے سید اخوا کے دین چھڈی پھر دے ہون قران دی نا فرمانی کرن نمازاں نہ پڑھن رسول دی اطاعت نہ کرن ليس من اهلك سونیا اے تیری آل جو نہیں انہو عمل غیر صالح خلاصہ کلام عرض کر دیواں کہ جڑا باپ دا فرما بردار ہے انہوں اللہ تعالیٰ چھری دے ہیٹوں چھری دے نیچے تو بچا لیندے جڑا باپ دا نا فرمانے انہوں باپ دے اکھاں دے سامنے اللہ تباہ برباد کر دیندے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم فقیران آئے صدا کر جلے اللہ تانوں خوش رکھے اے دعا کر جلے اللہ تو دعا کر دے اللہ ساڈے وطن پاکستان دی خیر فرما پاکستان دے محافظین دی خیر فرما یا اللہ ہر قسم دے شر فساد تو نجات عطا فرما یا اللہ جتنے خطرات نے اللہ سب نو اللہ امن سلامتی دے اندر بدل دے یا اللہ جتنی مسلمان مہنگائی دا شکار نے اللہ سارے نو مہنگائی تو نجات عطا فرما یا اللہ جتنے لوگ بے اولاد نے انہاں نو صالح اولاد عطا فرما یا اللہ جتنی لوگ بے روزگار نے انہاں نو رزق فراق عطا فرما قرض دار نو قرضیاں تو نجات عطا فرما اللہ ساڈے شہر گوجراں والے دی اللہ حفاظت فرما سارے دیش دی حفاظت فرما برکتاں عطا فرما اللہم انزل علینا الغیث واجعل ما انزلت لنا قوه وبلاغا الى دين اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت يا الله مہنگائی دے عذاب تو بچا گرمی دے عذاب تو بچا اپنی رحمت دی برکھاں برسا یا اللہ ساڈے گھراں نوں آباد کر دے ساڈے مکان دکان سامان اللہ ساڈیاں فصلاں ساڈے مسلماناں دی جتنا وی اللہ ضروریات زندگی ہے اللہ ساری پوری فرما بجلی آسان کر دے راشن آسان کر دے یا اللہ ضروریات زندگی آسان کر دے اللہ ساڈی معیشت نوں ساڈے واسطے آسان کر دے یا اللہ سب دیاں نیک مراداں نیک ارادے پورے فرما اللہ اس اپنے گھر دے بانی حاجی منظور صاحب نو اللہ جنت الفردوس نصیب فرما یا اللہ اس اپنے گھر نو تا قیامت تک شاد و آباد فرما فقیران آئے صدا کر چلے اللہ تانو خوش رکھے یہ دعا کر چلے وآخر دعوانا الحمدللہ